अचानक से मौसम में हुआ परिवर्तन। इस समय खड़े हैं वोल्ट टावर पे। देखो मौसम में अचानक परिवर्तन हो गया अभी ना, दिल्ली में मौसम हुआ चेंज। ये है नोएडा का वर्ल्ड ट्रेड टावर सेक्टर 16 मेट्रो स्टेशन के सामने खड़े हैं। आप देख सकते हो काले बादलों ने फिर एक बार मौसम बदल दिया है। ऊपर काले बादल मंडरा रहे हैं, इसके ऊपर कभी बारिश होने की बहुत ज़्यादा संभावना। मौसम बहुत ज़्यादा चेंज हो गया, आंधी भी आ रही है। देख रहे हैं आंधी, इस तरफ आंधी, पेड़ देखिए।